नमस्कार दोस्तों, वुमेन्स ट्यूटोरियल्स में मैं आपका स्वागत करती हूं। आज मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खों से खांसी को दूर भगाने का रामबाण इलाज बताऊंगी। दोस्तों, अगर आप लगातार हो रही तेज खांसी से परेशान हैं तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको खांसी को भगाने के 3 नुस्खे बताऊंगी। दोस्तों, मेरे नुस्खों का सामान आपके किचन में आसानी से मिल जाएगा और आपको बाज़ार जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहला नुस्खा है, काली मिर्च के 4-5 दाने लें और किशमिश के 7-8 दानों के साथ इसको चबाएं और इसका प्रयोग आप दिन में 2 से 3 बार करें। दूसरा नुस्खा है, 1 चम्मच पीसी हुई काली मिर्च लें, 1 गिलास गर्म पानी लें, 2 चम्मच शहद मिलाएं और इसका सेवन करें। इसका सेवन आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। दोस्तों, काली मिर्च हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर आपको भूख नहीं लगती तो आप गर्म पानी में काली मिर्च, नमक और नींबू का रस मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। आपको खुलकर भूख लगेगी। तीसरा नुस्खा है, गुड़ को पीसकर इसमें आधे प्याज का रस मिलाएं और इसका सेवन करें। देखिए दोस्तों, खांसी जुकाम सर्दी में होने वाली समस्या है। खांसी आमतौर पर इन्फेक्शन, एलर्जी या फिर मौसम के बदलने से होती है। दोस्तों, आप मेरे नुस्खों का प्रयोग कर इन सभी समस्याओं के साथ लड़ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरे नुस्खे अच्छे लगें तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। धन्यवाद।